देखो प्यारे बच्चों, ये है टॉय एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई करने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने से खुश होकर खेलते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है टॉय बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में मिट्टी हटाने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने को बहुत पसंद करते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है टॉय डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में मिट्टी ढोने वाला ट्रक कहते हैं। बच्चे इस खिलौने से मजे से खेलते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है टॉय क्रेन। क्रेन को हिंदी में भारी सामान उठाने वाली क्रेन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने के साथ खुश होकर खेलते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है टॉय सीमेंट मिक्सर। सीमेंट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिलाने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने को खेल खेल में पसंद करते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में खुदाई और लोड करने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने से बहुत खुश होते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है टॉय फॉकलिफ्ट। फॉकलिफ्ट को हिंदी में सामान उठाने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने के साथ शौक से खेलते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है टॉय रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में सड़क दबाने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने को बहुत पसंद करते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है टॉय ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में सड़क समतल करने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने से खुशी खुशी खेलते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है टॉय व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में मिट्टी उठाने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने के साथ मजा लेते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है टॉय एस्फाल्ट पेवर। एस्फाल्ट पेवर को हिंदी में सड़क बनाने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने को खेलना पसंद करते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है स्किड स्टीयर। स्किड स्टीयर को हिंदी में छोटी लोडिंग मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने से खुश होकर खेलते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में ऊंची क्रेन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने को बहुत पसंद करते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है मिनी एक्सकवेटर। मिनी एक्सकवेटर को हिंदी में छोटी खुदाई मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने के साथ शौक से खेलते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है कंक्रीट पंप। कंक्रीट पंप को हिंदी में कंक्रीट डालने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने से बहुत खुश होते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है ट्रेंच डिगर। ट्रेंच डिगर को हिंदी में खाई खोदने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने से मजे से खेलते हैं। देखो प्यारे बच्चों, ये है कॉम्पैक्टर। कॉम्पैक्टर को हिंदी में जमीन दबाने वाली मशीन कहते हैं। बच्चे इस खिलौने को बहुत पसंद करते हैं।